सातवां जो है जो यूनियन बजट है वो पेश करने वाली है कैसे देखते हैं देश की उन्नति के लिए बजट कितना खास रहने वाला है देखिए ये हमारा हिंदुस्तान का इकोनॉमिक्स बहुत आगे बढ़ रहा है मजबूती हो गया ज्यादा भविष्य में और भी हो रहा है इसलिए स्वाभाविक कानून से सोच रहा हूं जो होगा अच्छा होगा जनोहित के लिए होगा तो ज्यादा पिछले वर्ग इकोनॉमी के लिए जो है उनके आप लिफ्टिंग के लिए हो जाएगा और जो होगा जो मिडिल है उनका भी फायदा ज्यादा होगा तो इसलिए आम आदमी का जो बजट होता है देश के अच्छाई के लिए वही होगा ये पूरा विश्वास है अनंदा बोस ने दो एमएलए जो टीएमसी के एमएलए ने ओथ लिया था उसको लेकर लेटर एमएलए को लिखा है कि आपकी जो ओथ ली गई है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल संविधान के तौर पे पूरी तरह से नहीं उसको लिया गया अगर आप असेंबली में बैठते हैं या असेंबली में वोट करते हैं तो आपको पांच सौ फाइन पर दे देना पड़ेगा ये देखिए ये बेंगोल ओ कानून से नहीं चलते वो अपना मर्जी से चल रहा है लेकिन लोकतंत्र अपना मर्जी से नहीं चल सकते ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है तो इसलिए जो मर्जी से नहीं होता गवर्नर के पास ही लेना चाहिए वो कानून तोड़ा इसलिए वो फाइन लगा दिया कानून से जो होगा यही करना चाहिए अपना मर्जी से नहीं करना ये ठीक नहीं है ये जो চাল বেঙ্গল মে এ ঠিক নেই হয় জনতা বেঙ্গল কে পরি সংবিধান অনুসারে দেশ চলে কিন্তু বাংলায় সংবিধানের নিয়ম অনুসারে দেশ চলছে না নিজের যা খুশি তৃণমূলের নিয়মে দেশ চলছে ওখানে সর্বোচ্চ সংবিধান রক্ষাকারী হচ্ছেন রাজ্যপাল গভর্নর তিনি যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন তা সেটা পালন না করে স্পিকারের কাছ থেকে ওখানকার যে ওত নেওয়া হয়েছে সংবিধানের নিয়মে নেই সেই জন্য রাজ্যপাল তার নিয়ম অনুসারে তাকে আবার চিঠি করেছেন ফাইন লাগিয়েছেন সংবিধান অনুসারে দেশ চালানোর কর্তব্য রাজ্যপালে তিনি যেটা

वो स्टेट का मुद्दा नहीं है वो नगरीकत तो आश्रय देने का डिसीजन सेंट्रल भी लग सकते और उधर क्या हो रहा है अभी ममता में ममता ने जो कर रहा है वो वोटिंग बढ़ाने के लिए वहां रोहिंग्या सिटीजनशिप देने के लिए तय है लेकिन जो बांग्लादेश का जो रिफ्यूजी है उनका सिटीजनशिप के देने के लिए खिलाफ मूवमेंट कर रहा है तो ये जो आह्वान किया वो जमात के लिए किया आम आदमी जो विक्टिम है उनके लिए नहीं किया तो हमारा जो होना चाहिए जो रिफ्यूजी उनका तो कानून सिटीजनशिप देने के लिए है ही तो वो जरूरी लगा ना कि पक्ष में सवाल करना चाहिए ममता को वो नहीं करके वो अभी जो हो रहा है जो बांग्लादेश में जितने जो जामात इस्लामी है देश के खिलाफ है वो के उनके लेकर यहां वोट बना देगा वो भविष्य में बांग्लादेश बनाने के लिए इस्लामिक राष्ट्र बनाने के लिए सब कर रहा है इसलिए वो जय बांग्ला भी नारा भी लगा दिया ममता बनर्जी तिनी ऊपर बांग्लार সকলকে আশ্রয় দিতে চাইছেন আসলে তিনি সকলকে আশ্রয় দিতে চান না যদি তাই চাইতেন তাহলে বাংলা হিন্দু বৌদ্ধ জৈন যারা বাংলাদেশে অত্যাচারিত তাদের তিনি নাগরিকত্ব দিতেন আসলে এই সুযোগ নিয়ে তিনি এখন বাংলাদেশের সরকারের অত্যাচারে জামাতদের উপর যে পদক্ষেপ নিচ্ছে তারা এই দেশে এসে প্রশ্রয় দেবেন এবং তাদের নাগরিকত্ব দিয়ে ভবিষ্যতে বৃহত্তর বাংলাদেশ বানানোর জন্য ইসলামিক রাষ্ট্র বানানোর জন্য মমতা ব্যানার্জি চেষ্টা করছেন তিনি সংবিধানকে মানেন না তাই তার উদ্দেশ্য যেমন রোহিঙ্গাদের নাগরিকত্ব দিয়ে কলকাতাকে জঙ্গি স্থানে পরিণত করেছেন আগামী দিন জামাতকে এখানে আশ্রয় দিয়ে নাগরিকত্ব দিয়ে এটাকে বৃহত্তর বাংলাদেশ বানাতে চাইছেন পূর্ব থেকেই তিনি জয় বাংলা স্লোগান তিনি তুলেছেন এই কারণেই